खुश आमदीद। वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक की ज़ेर सदारत रेलवे हेड क्वार्टर्स में इजलास हवा। सालाना तरक्याती प्रोग्राम 22 से 23 की पहली सहमाही पर अमलदरामद का जायजा शुरू। जायजा पैर को भी जारी रहेगा। एक एक मंसूबे बारे तफसीलात व मुश्किलात से आगाह किया जाए। मसाइल को जंगी बुनियादों पर हिल करना लाजमी।